दोस्तों, ये मम्मी अपनी बेटी को नदी में घुमा रही होती है। तभी उनके पीछे एक मगरमच्छ पड़ जाता है। मम्मी बेचारी पूरी कोशिश करती है कि बच्ची को बचा लूं, पर बेटी तो नदी में गिर जाती है। अब मम्मी और बेटी खूब रोते हैं। ये सब बिल्लू देख लेती है और दौड़कर पानी में कूद जाती है और बच्ची को बचा लेती है। फिर बिल्लू मगरमच्छ को मारकर भगा देती है और बेटी को ले जाकर मम्मी को दे देती है। आप भी मम्मी से प्यार करते हैं तो आपको मम्मी की कसम सब्सक्राइब करके जाना दोस्तों।